हेलो इलेक्ट्रो होम्योपैथी डॉक्टर, ये देखिए आप इलेक्ट्रो होम्योपैथी का मैं जो इस एक ना न्यूबलाइजर बना रहा हूँ यहाँ पर मैं इसके अंदर जो सुना इलेक्ट्रो होम्योपैथी के मैं डायलेशंस डाल रहा हूँ। ये S3 है, ये S3 का 1 ड्रॉप डालना है इसके अंदर। वैसे ही जो सुना C3 डालना है, वेन1 डालना है, C5 डालना है, P4 डालना है, A2 डालने का है और WE। एंड कभी हम जो सुना वी आर गोइंग टू रिप्लेस WE के को हटा के हम G डालना है, ओनली 1 ड्रॉप। या तो आप ऐसा मिक्सचर रेडी कर लेना, रेडी कर लेके ये पूरा मिक्सचर जो सो आप इसके अंदर डाल देना है। इसके अंदर कितने ड्रॉप डालना, फ्रॉम ईच रेमेडी आपको एक एक ड्रॉप डालने का है। मिक्सचर है, ये मिक्सचर के जो सो मैं कितने रेमेडीज है इसके अंदर 1 2 3 4 5, अगर 7 रेमेडीज है तो 7 आप जो सो ड्रॉप्स डाल देना है इसके अंदर। ड्रॉप्स डाल देके उसके बाद में आप क्या करना है, यू हैव टू यूज NS ml से लेके 10 ml तक आप डाल सकते हो। पॉज करो और उसके बाद में ऐसा न्यूबलाइजर आप जो है लगा देना है। इसको आप 10 to 15 मिनट्स डेली 2 टाइम यूज करने का इलेक्ट्रो न्यूबलाइजर है, ओके।